Okay. Welcome, and I hope that you have done the first three videos of relations and functions. I've already uploaded them on YouTube, and this video would make more sense if you have done the fundamentals of relations and functions. As today will be, in this video, we'll be discussing more and more questions. Okay, so let's see. I believe these basic questions were done in the previous class, so I am skipping them. In case any one of you has any problem, you can raise your hand or you can drop a message in the chat box. Okay, yahan se some of you were asking some questions. Question number 6 we did in the previous class. Question number 7 we can do it today, right? To start with a basic question, I would do this question. I would start this video with question number 7, right? Assuming that you have done the basics in the previous class. Okay, I assume that. So question number 7, dekho bhai. Question number 7 mein hamare paas ye jo, let f be a real function and let g be a function from by gx is equal to 2x. We have to prove that gof is equal to f plus f. It's a very simple question, right? Agar hum log yahan pe apply karein, right, we have to prove that gof is equal to f plus f. So let me start with the LHS, right? Let me start with the LHS. This is our LHS, and gof, as we know, this is g of fx. This is g of fx. Fx is not given to us, but gx is given to us. What is gx? It is twice of x. So agar main gx is twice of x, so can I say it is twice of fx? Right, it is twice of fx, and twice of fx is nothing but f plus f, which is equal to the RHS. So question number 7 was a very, very easy question. I hope all of you can easily understand that. I'll proceed to the next one. Right, I believe we did question number 11th in the previous class. One of you asked me question number 11th, right? So I'll discuss randomly, I'll discuss question number 10, 12 and 13, as some of you have sent me these questions over doubts. Okay, in case you have any further question, you can always let me know over the chat box. Okay, so main 10th, 12th or 13th discuss kar raha hu. Iske alawa koi bhi aur question tumhe discuss karna hai to mujhe chat box mein type karke batao. Okay, starting with the 10th one, they are saying fx is equal to under root of x plus 3 and gx is x square plus 1. Be two real functions, then we need to find what is fog and gof. Okay, let us see. 10th question. Yahan pe agar main fog calculate karta hun, right? I said it yesterday that whenever the domain and the codomain is not given to you, you assume that it is from R to R, that is from real number to real number. Right, some of you have switched on your mic. I think one of you has switched on your mic. This bada ajeeb sa naam hai. You, so apna mic off kar lo, whoever you are. Right, please turn off your mic. Okay, so we were discussing question number 10th. Mujhe fog yahan pe calculate karna hai. राइट मैंने बोला था कभी भी अगर डोमेन और कोडोमेन हमें नहीं दे रखा है तो बाय डिफॉल्ट वी अज्यूम इट टू बी फ्रॉम रियल नंबर टू रियल नंबर. ठीक है, यहां पे अगर मैं फॉग देख रहा हूं तो इट इज गोइंग टू बी एफ ऑफ जीएक्स. राइट, इट इज गोइंग टू बी एफ ऑफ जीएक्स. और जीएक्स यहां पे कितना दे रखा है, व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ जीएक्स? जीएक्स इज गिवन एज एक्स स्क्वायर प्लस 1, सो दैट विल बी एफ ऑफ एक्स स्क्वायर प्लस 1. Okay, now what is fx? Fx is under root of x plus 3. If fx is under root of x plus 3, so what is going to be under root of x square plus 1? Simply, this x will be replaced by what? X square plus 1. So, mere paas jo finally fog ki value aayegi, wo kitni aa jayegi? Under root of x square plus 1 plus 3, which is under root of x square plus 4. Yes, we should be very clear about their domain and the codomain as well, right? In such questions, the domain and the codomain should be very clearly stated. Okay? Aur maine aapko ye baat batayi thi ki kabhi bhi agar hamare paas koi bhi function hai,
राइट एक बार मैं फिर से बेसिक रिवाइज करा रहा हूँ जो मैंने कल की क्लास में कराया था एज आई फाइंड दैट टू और थ्री ऑफ यू यू वर नॉट देयर इन द यस्टरडेज क्लास सो आई विल जस्ट रिपीट दैट इफ यू हैव अ फंक्शन फ्रॉम ए टू बी एंड यू हैव अ फंक्शन जी फ्रॉम बी टू सी राइट वी कैन मेक अ फंक्शन ऑफ एंड दिस वुड बी फ्रॉम ए टू सी जो सेकेंड फंक्शन होता है उसका जो भी डोमेन है राइट दिस इज द डोमेन एंड दिस इज द कोडोमेन फॉर जी दिस इज द डोमेन एंड दिस इज द कोडोमेन ठीक है तो जब हम कंपोजिट फंक्शन बनाते हैं इसमें जो हमारा सेकेंड फंक्शन होता है सेकेंड फंक्शन का जो भी डोमेन है दैट बिकम्स अ डोमेन ऑफ द कंपोजिट फंक्शन और जो फर्स्ट फंक्शन है उसका जो कोडोमेन है दैट बिकम्स द कोडोमेन ऑफ द कंपोजिट फंक्शन सो इट इज फ्रॉम ए टू सी नाउ एज इन दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 10 इट इज नॉट गिवन टू अस दैट व्हाट इज द डोमेन एंड कोडोमेन वी अज्यूम्ड इट टू बी आर बट If we look at things, right, मैं इसको erase करता हूँ ऐसे. Just a moment, children. Right. If I calculate GOF in this particular question, this would be g of fx. Now this is g of fx. What is fx? Fx in this case is under root of x plus 3. Under root of x plus 3. Now, what is gx? Gx is x square plus 1. So, abhi x square plus 1. X ki jagah pe kya jayega? This under root of x plus 3. That means we should get under root of x plus 3 ka whole square plus 1. Overall, what do you get? You get x plus 3 plus 1, which is x plus 4. So, GOF that you are getting as what is gof gof is x plus 4 again yahan pe bhi hame ye dekhna padega what is the domain and the codomain now this time f is the second function to iska jo bhi domain hai what is the domain of f ye aapka under root of x plus 3 hai right isko aap separately calculate kar sakte ho no problem right mostly you will find because it's a school level question to mostly you will find ki children leave the question generally at this place right yahan tak ye fog nikalenge ye gof nikalenge chhod denge ठीक है आप अगर आंसर्स देखो दिस वाज क्वेश्चन नंबर 10 आप अगर इसका आंसर देखो जो बुक में गिवन है तो फॉग इज एक्स स्क्वायर प्लस 4 का अंडर रूट एंड गॉफ इज एक्स प्लस 4 ठीक है वो हमने भी उसको कैलकुलेट कर लिया दैट इज नॉट अ प्रॉब्लम राइट इवन वी हैव कैलकुलेटेड दैट बट हमने इस बात पे भी ध्यान दिया कि व्हाट वुड बी द डोमेन एंड द कोडोमेन एज आई टोल्ड यू दैट इज वेरी वेरी क्रूशियल एंड इफ यू लुक इन द आंसर इवन दे हैव मेंशनड दैट ठीक है अब अगर मैं यहाँ पे अगर गॉफ की बात करता हूँ तो जो भी मेरा एफ का फंक्शन है ठीक है जो भी मेरे पास एफ का डोमेन है वही हमारे इस गॉफ का डोमेन होगा तो मैं एफ का डोमेन चेक करूंगा एफ का डोमेन क्या पॉसिबल है दैट एक्स प्लस 3 राइट एज इट इज अंडर द रूट तो एक्स की कितनी पॉसिबल वैल्यूज हैं फॉर दिस थिंग शुड बी ग्रेटर देन इक्वल टू 0 दैट मींस एक्स हैज टू बी ग्रेटर देन इक्वल टू -3 तो मैं अगर इसके डोमेन की बात करूँ इसका डोमेन क्या हो जाएगा इसका डोमेन हो जाएगा -3 से लेके इंफिनिटी तक दैट वुड बी द डोमेन और इसका रेंज क्या होगा जो भी हमारा जी का रेंज है वो रेंज होगा तो अब इफ यू लुक एट जी राइट जी की मिनिमम वैल्यू क्या हो सकती है जी की मिनिमम वैल्यू हमारे पास हो सकती है दिस कुड बी हालांकि इसमें ऑल रियल नंबर्स भी हम लिख सकते हैं राइट बिकॉज कोई ऐसी इशू नहीं है तो वी कुड हैव रिटन इट एज -3 टू इंफिनिटी टिल आर लेट्स चेक What have they written as the answer? This is from R to R, -3 to infinity, 2R and x plus 4. तो देखो ये वाली चीज तो सब लोग कर लेंगे, right? ये जो निकालना है ना fog और gof, ये सब लोग कर लेंगे. Chances of mistake यहाँ पे हैं, whether you are able to find the domain or the codomain correctly or not. If you are able to do it, that shows that yes, you have understood all these things very clearly. ठीक है? तो if you understand these things, okay. Else you can let me know over the chat box. अगर यहाँ पे तुम्हें चीजें समझ में आ रही हैं वेरी गुड एल्स यू कैन लेट मी नो ओवर द चैट बॉक्स ठीक है सो अज्यूमिंग दैट यू हैव अंडरस्टूड इट आई विल मूव ऑन टू क्वेश्चन नंबर 12 ठीक है आई विल मूव ऑन टू क्वेश्चन नंबर 12 दिस इज एफ एक्स इज इक्वल टू अंडर 1 प्लस एक्स एंड 3 माइनस एक्स फॉर नाउ दिस थोड़ा सा इसमें ज्यादा अटेंशन देना ये क्वेश्चन थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है राइट इसमें थोड़ी सी तुम्हें परेशानी होगी समझने में अगर तुमने अटेंशन थोड़ा भी लूज करा ठीक है सो प्लीज मेक श्योर दैट यू पे ऑल द अटेंशन व्हिच इज रिक्वायर्ड फॉर दिस क्वेश्चन एंड जस्ट क्लीन द स्क्रीन इफ यू वांट टू टेक अ स्नैपशॉट यू कैन अगर स्क्रीनशॉट लेना है तो स्क्रीनशॉट ले लो
ओके मैं इसको अपलोड भी कर दूंगा ना, इसकी वीडियो भी मैं बना रहा हूँ, रिकॉर्डिंग द वीडियो सो आई अपलोड इट ऑन द यूट्यूब एज वेल, आई विल शेयर द लिंक विद यू। लेट्स सी क्वेश्चन नंबर 12, ध्यान से देखना भाई, थोड़ा ज्यादा अटेंशन चाहिए, क्वेश्चन बढ़िया है, कॉम्प्लिकेटेड है, बढ़िया है, अच्छा सा क्वेश्चन है, 12th भी और 13th भी, 13th भी अच्छा क्वेश्चन है। सो लेट्स फर्स्ट ऑफ ऑल डिस्कस क्वेश्चन नंबर 12। क्वेश्चन नंबर 12, दे हैव डिफाइंड अ फंक्शन, राइट, जिसकी डेफिनेशन 0 से 2 में कुछ और है और 2 से 3 में कुछ और है, राइट। देयर आर टू डेफिनेशंस फॉर द सेम फंक्शन, जस्ट द वे यू हैव डिफरेंट डेफिनेशंस फॉर मॉडुलस ऑफ x, राइट। लेट मी टेल यू हियर, इफ यू हैव एनी फंक्शन मॉडुलस x, यू हैव डन दैट इन क्लास 11, व्हाट इज दैट, this is equal to plus x if x is greater than equal to 0, and this is equal to minus x if x is less than 0, ठीक है। जिस तरीके से यहाँ पे भी इन्होंने pre-define कर रखा है question number 12 में, that there are two definitions of this function, one of them is 1 plus x, the other is 3 minus x, and as they say that this definition is true for x is lying between 0 and 2, and the second definition is true when x is lying between greater than 2 and less than equal to 3, okay, and we are supposed to find what is FOF. FOF hame calculate karna hai. So what is this, children? This is f of fx, right, the basic thing. बट यहाँ पे हमें इन चीजों को बहुत ध्यान से देखना पड़ेगा, हमें जीरो से टू, मतलब हमें जो डेफिनेशन बनानी है, हमें जो इस कंपोजिट फंक्शन की डेफिनेशन को क्रिएट करना है, वो कहाँ से कहाँ तक क्रिएट करना है, वी हैव टू क्रिएट इट फ्रॉम जीरो टू थ्री। तो क्योंकि यहाँ पे fx है, अगर मैं यहाँ पे जीरो से लेके वन तक कुछ भी रखता हूँ तो इसकी वैल्यू वन प्लस एक्स होगी, यानी कि ये टू तक जाएगी, वन पे इट विल बिकमिंग टू, टिल टू दिस इज द डेफिनेशन, नो प्रॉब्लम। But the moment we put any value which is greater than 1, right? Because this definition, the first definition is from 0 to 2. So the moment I put any value which is greater than 1, right? This value would exceed 1. This value would exceed 2. Aur uske liye ye fir definition allowed nahi hai. Uske liye fir second definition allowed hai. Baat samajh mein aa rahi hai? Dekho, isko hum log karenge abhi. Theek hai. Jaise main is question ko देखो, हमारे पास ये वैल्यू है और एक चीज समझ में आती है कि इसकी डेफिनेशन कहां से कहां तक चेंज हो रही है। एक जीरो से लेके वन तक के लिए इसकी डेफिनेशन कुछ रहेगी, राइट, व्हाई, बिकॉज एफ ऑफ एफ एक्स का मतलब क्या है कि एफ ऑफ एफ एक्स, ठीक है। तो हमने यहाँ पे जब जीरो से लेके वन तक कुछ भी रखा, इट रिमेन टिल टू, बट वन से आगे हम जैसे ही बढ़ते हैं इट इंक्रीजेस, एंड व्हेन इट इंक्रीजेस द सेकंड डेफिनेशन कम इनटू रोल, ठीक है। तो वी शुड अंडरस्टैंड कि वन से लेके टू के लिए, राइट, व्हेन एक्स इज ग्रेटर देन वन एंड इट इज लेस देन टू, राइट, बिकॉज जैसे ही मैं वन, लेट सपोज आई पुट इट 1.1, इफ इट इज 1.1 कितना आ गया, 2.1, राइट, 2.1 के लिए तो ये डेफिनेशन आ जाएगी ना, 2.1 के लिए द सेकंड डेफिनेशन वुड कम, ये बात समझने की है, ठीक है। सिमिलरली और फिर 2 से 3 के लिए हमें लेके चलना पड़ेगा, राइट, टिल 2 इट इज अलाउड, और 2 ग्रेटर देन 2 के लिए हमें जो थर्ड डेफिनेशन है वो हमें लेके चलनी है। तो देखो भाई, इन सब में आपके पास है क्या, आपके पास f ऑफ fx है, राइट, इन ऑल द थ्री केसेस यू हैव f ऑफ fx। एक बात बताओ, जब तुम्हारे पास, मैं केस बाय केसेस कर रहा हूँ, आपके पास तीन केसेस हैं, यहाँ तक मुझे उम्मीद है आप ये बात समझ पाओगे मैंने तीन केसेस क्यों लिए। अब ये जो डेफिनेशन है f of fx की, फर्स्ट केस में जीरो से लेके वन तक के लिए मैं यहाँ पे क्या रखूंगा, शैल आई पुट वन प्लस एक्स, टेल मी, ओके, आई विल पुट वन प्लस एक्स, और वन से लेके टू तक अभी भी डेफिनेशन तो वन प्लस एक्स ही होगी, और इस केस में 2 से लेके 3 तक हमारी डेफिनेशन कितनी हो जाती है, 2 से लेके 3 तक हमारी डेफिनेशन क्या हो जाती है, 3 माइनस एक्स, ठीक है। बट अब यहाँ पे हमें बहुत ध्यान से देखना है कि लेट्स से फॉर आवर अंडरस्टैंडिंग मैं इसको फर्स्ट बोल देता हूँ, इसको सेकंड बोल देता हूँ,
और इसको थर्ड बोल देता हूँ, ठीक है। आप प्रॉपरली अपने एग्जाम में, जब इन केस के एग्जाम में अगर ये वाला क्वेश्चन आता है तो आप प्रॉपरली इस तरीके से लिखना, जैसे मैंने अभी यहाँ पे लिखा भी हुआ है, ठीक है। तो इसकी फर्स्ट डेफिनेशन बच्चों हम लोग क्या लेंगे, फर्स्ट डेफिनेशन अब यहाँ पे अगर आप देखें तो जीरो से लेके वन तक के लिए वैलिड है, राइट। तो जीरो से लेके वन तक तो ये यही रहेगा, दैट मीन्स अब एक्स की जगह पे क्या आएगा, वन प्लस एक्स आएगा। तो ये रहा डेफिनेशन वन प्लस एक्स, और यहाँ मैंने एक्स की जगह पे वन प्लस एक्स रखा, ये कितना आ गया, दिस इज वन प्लस वन प्लस एक्स। सो दिस इज कमिंग आउट टू बी व्हाट, दिस इज कमिंग आउट टू बी टू प्लस एक्स, राइट। फर्स्ट डेफिनेशन ये कहाँ तक वैलिड है, दिस इज वैलिड टिल जीरो से लेके वन तक, व्हेन एक्स इज लाइंग बिटवीन जीरो टू वन, दिस वुड बी टू प्लस एक्स। आर यू गेटिंग माई पॉइंट, ठीक है। द फर्स्ट पॉइंट इज दिस, मैन एज आई सेड आज की क्लास में क्वेश्चंस का लेवल थोड़ा सा अच्छा है, अभी हम लोग आरडी शर्मा के क्वेश्चंस कर रहे हैं, ग्रेजुअली यू विल फाइंड दैट विल मूव ऑन टू बेटर क्वेश्चंस, राइट। आज मैं कुछ भी आपको नया कॉन्सेप्ट नहीं करा रहा हूँ, जो कॉन्सेप्ट हमने कर रखे हैं सिर्फ उसको ढंग से प्रैक्टिस कर रहे हैं, बिकॉज दिस इज नॉट एन ईजी टॉपिक, राइट। इसमें आप देखोगे इसके क्वेश्चन आपको हर जगह से मिलेंगे, राइट, एवरीवेयर यू विल फाइंड दैट यू हैव गॉट दीज क्वेश्चन। इसको अगर इसको समझने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, प्रैक्टिस करना होगा हम सभी को, और थोड़ी भी जहाँ भी डाउट रह जा रही है उसको डिस्कस करना होगा, ठीक है। तभी मैंने कल भी इस पर डिस्कशन रखी थी और आज भी रखा है, ठीक है। इनवर्स के लिए भी हम थोड़ा सा टाइम ले रहे हैं, सो दैट वी मेक श्योर दैट यू अंडरस्टैंड ऑल दीज थिंग्स, ठीक है। सेकेंड केस ले रहे हैं, व्हेन एक्स इज लाइंग बिटवीन वन एंड टू, ठीक है। व्हेन एक्स इज लाइंग बिटवीन वन एंड टू, तो समझने की बात यह है कि हमारे पास अब ये जो एक्स है, जैसे ही मैं यहाँ पे वन और टू के बीच में कोई भी वैल्यू रखूंगा तो ये जो वैल्यू है, दिस वैल्यू वुड डेफिनेटली बी ग्रेटर देन टू, और ग्रेटर देन टू के लिए हमारे पास डेफिनेशन क्या है, ग्रेटर देन टू के लिए दिस इज द डेफिनेशन, इट इज 3 माइनस एक्स, ठीक है। तो अब मैं इसकी डेफिनेशन यहाँ पे अप्लाई करूंगा, राइट। तो मैंने अप्लाई किया, दिस इज 3 माइनस एक्स, और एक्स की जगह पे मेरे पास क्या आएगा, 1 प्लस एक्स, 1 प्लस एक्स। व्हाट डू आई गेट, आई गेट 3 माइनस 1 व्हिच इज 2, और माइनस का प्लस का माइनस एक्स क्या बन जाएगा आपका, माइनस एक्स। तो हमारी जो सेकंड डेफिनेशन है व्हिच इज फ्रॉम 1 टू 2, दिस कमिंग आउट टू बी व्हाट, दिस कमिंग आउट टू बी 2 माइनस एक्स, ठीक है ना। अब देखो थर्ड डेफिनेशन की तरफ आते हैं, थर्ड डेफिनेशन मेरे पास क्या थी, इट इज f ऑफ 3 माइनस एक्स, राइट। अब यहां पे x की वैल्यू कहां से कहां तक है बेटा, x की वैल्यू तुम्हारे पास 2 से 3 तक है, जैसे ही तुमने x वैल्यू 2 रखी तुम्हारे पास वैल्यू कितनी आएगी, यू गॉट 2, राइट। तुमने यहां पे 2 रखी तो f 3 माइनस 2 इज कमिंग आउट टू बी 1, राइट। मतलब ये जो वैल्यू है इन अंदर, जैसे ही मैं 2 से 3 पे मूव करूंगा, ये वैल्यू कहां से कहां तक जाएगी, 1 से 2 पे जाएगी, 1 से 2 पे जाएगी। इसका मतलब मैं डेफिनेशन कौन सी यूज करूंगा यहां पे, आई एम गोइंग टू यूज दिस डेफिनेशन, राइट। यहां पे ये जो 3 माइनस एक्स है, इस 3 माइनस एक्स की जगह पे मैं यहां पे वैल्यू क्या रखने वाला हूं, आर यू गेटिंग माय पॉइंट, ठीक है। ये वाली चीज जो थोड़ा ध्यान से समझना है, तीसरा पॉइंट थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, और ये तुम्हें इस बात को समझना है यहाँ पे तुम x की कौन सी वैल्यू लेके आने वाले हो, ठीक है। तो ये 3 माइनस एक्स है, अब मैं यहाँ पे x की वैल्यू क्या रखूंगा, ठीक है, 3 माइनस एक्स के लिए मेरे पास 1 प्लस एक्स आता है, ठीक है। क्योंकि ये वैल्यू मुझे हमेशा ये 0 से 1 के वैल्यू में दे रहा है, तो यहाँ पे डेफिनेशन हमारी क्या बदल जाएगी, यहाँ पे डेफिनेशन हमारी हो जाएगी 1 प्लस एक्स, राइट। यहाँ डेफिनेशन हमारी कितनी हो जाती है, 1 प्लस एक्स। लेकिन ये जो 1 प्लस एक्स क्यों चेंज हुआ, ये बात फिर से मैं बता रहा हूँ, 1 प्लस एक्स ये इसलिए चेंज हुआ बिकॉज जब मैं 3 माइनस एक्स में कुछ भी रख रहा हूँ तो इट इज गिविंग मी अ वैल्यू फ्रॉम वेयर, फ्रॉम 1 टू 2, और 1 टू 2 मेरा किस रेंज में है, 1 से 2 मेरा इस रेंज में, ठीक है। तो ये मैंने रखा, और यहाँ पे अब एक x की डेफिनेशन में क्या रखूंगा, x की डेफिनेशन कितनी है, 3 माइनस एक्स। तो मैंने यहाँ पे 3 माइनस एक्स की जगह पे क्या रखा, 1 प्लस एक्स रखा, मैंने 1 प्लस एक्स रखा, ठीक है। जस्ट मोमेंट चिल्ड्रन, राइट। ये हमारी डेफिनेशन जो थी, ये यहाँ बिकॉज 2 से 3 में तो ये 3 माइनस एक्स ही होगी ना, राइट। इस 3 माइनस एक्स के अंदर जो ये जो वैल्यू आ रही है, ये वैल्यू कब आ रही है, जब एक्स की वैल्यू हमारी 1 प्लस एक्स होगी, ठीक है। तो इस डेफिनेशन को मैं यहाँ पे अप्लाई कर रहा हूँ, ठीक है। ये जो हमारी वैल्यू है 3 माइनस एक्स, इसको मैं 1 माइनस एक्स के फॉर्म में अप्लाई कर रहा हूँ, ठीक है। तो 1 प्लस एक्स की जगह पे, अभी एक्स की जगह पे मेरे पास क्या आ जाएगा, 3 माइनस एक्स, ठीक है। सम ऑफ यू हैव गिवन मी अ मैसेज, लेट मी चेक व्हाट इज दैट। तो ओवरऑल ये जो है, ये 4 माइनस एक्स आना चाहिए, ठीक है। लेट मी चेक, सम ऑफ यू हैव गिवन
message abhi. थर्ड वाला समझ नहीं आ रहा. ओके नो प्रॉब्लम. आई वॉज प्रेटी श्योर कि इस क्वेश्चन को समझाने और समझने में थोड़ा सा एफर्ट लगेगा. सो नो इश्यूज, आई विल एक्सप्लेन दैट वन मोर टाइम. नो प्रॉब्लम, पे अटेंशन. देखो बच्चों, सबसे पहली चीज ये है, इसमें दो डेफिनेशन है. दैट इज द प्रॉब्लम अबाउट दिस क्वेश्चन, और दैट इज द बेस्ट थिंग अबाउट दिस क्वेश्चन. दिस इज व्हाट मेक्स द क्वेश्चन इंटरेस्टिंग एंड गुड, राइट? तो यहाँ पे जीरो से लेके टू तक डेफिनेशन क्या है, वन से लेके एक्स तक. देखो कोई भी चीज जब नहीं समझ में आती है, मैं हमेशा कहता हूँ उसमें नंबर्स डाल के चेक कर लिया करो. आओ इसको नंबर्स डाल के समझते हैं, ठीक है? एज आई एम श्योर आपको जो परेशानी आ रही है वो इस स्टेप में आ रही है कि यहाँ पे कौन सी डेफिनेशन कब लेनी है, ठीक है? तो आओ इसको हम लोग नंबर से समझते हैं. लेट अस ट्राई टू अंडरस्टैंड विद द हेल्प ऑफ नंबर्स. ओके, ऑल ऑफ यू वुड पे अटेंशन. देखो जैसे यहाँ पे फॉफ है. फॉफ का मतलब क्या होता है? एफ ऑफ एफ एक्स, कंपोजिट फंक्शन, ठीक है? स्टेप वन. तो हमने सब जगह पे एफ ऑफ एफ एक्स अप्लाई किया. जो भी डेफिनेशन थी जीरो से लेके वन तक के लिए क्या थी? वन प्लस एक्स. बल्कि ये जीरो से टू तक के लिए थी. तो वन से लेके टू तक के लिए भी कितनी? वन प्लस एक्स. और टू से लेके थ्री तक के लिए इट इज थ्री माइनस एक्स. सबसे पहले तो मैंने ये डेफिनेशन लिख दी. उसके बाद मैंने सिर्फ इन वैल्यूज को देखा. व्हेन आई पुट एनीथिंग बिटवीन 0 टू 1, ध्यान से देखो, जब मैं यहां पे 0 से 1, लेट्स से आई पुट 0.5, लेट्स से आई पुट 0.5, मैंने 0.5 रखा, तो 1 प्लस 0.5 इज व्हाट? इट इज 1.5. और 1.5 के लिए डेफिनेशन कौन सी है? इट इज 1 प्लस x, ठीक है? तो मैंने स्ट्रेट अवे यहां पे क्या किया, ये 1 प्लस x, क्योंकि ये इस डेफिनेशन के अंदर आ रहा है, तो मैंने यहां पे f of 1 plus x create kiya. f of 1 plus x kitna ho gaya? 1 plus whatever is s. x in this case is what? It is 1 plus x. To ye mere paas aa gaya 2 plus x. That is point number 1. Point number 2 mein aapke paas kya tha? Ki ab jo value hai wo 1 se leke 2 ke beech mein. Jab main x ki value 1 se 2 ke beech mein rakhta hu, dhyan se dekho, to ye 1 plus x kitna ban jayega? It will be between 2 and 3. The moment I put anything between 1 and 2, तो 1 प्लस एक्स कितना बनेगा? बिटवीन 2 एंड 3. 2 और 3 के लिए डेफिनेशन क्या हो जाती है तुम्हारे पास? 3 माइनस एक्स, राइट? इट इज 3 माइनस एक्स. तो मैंने 3 माइनस एक्स यहाँ पे अप्लाई किया, 3, और एक्स की जगह पे कितना आएगा मेरे पास? एक्स की जगह पे आएगा 1 प्लस एक्स. मैंने इसको ओपन किया, इट इज कमिंग आउट टू बी 2 माइनस एक्स. द थर्ड पॉइंट वॉज 3 माइनस एक्स. अब व्हेन एक्स इज लाइंग बिटवीन 2 एंड 3, अगेन अंडरस्टैंड दिस, जब एक्स की लेट्स से आपके पास 2.5, अगर 2.5 तुमने रखी तो 3 माइनस 2.5 इज व्हाट? इट इज 0.5. 0.5 है मतलब x जब तुम्हारा 0.5 है तो बेसिक डेफिनेशन क्या थी? 1 प्लस x. तो आपने फिर से स्ट्रेट अवे आपने उन वैल्यू को ध्यान रखा जो आप यहां पे गेट कर रहे हो, दैट यू आर गेटिंग व्हेन यू आर पुटिंग x इज इक्वल टू 2.5, यू आर गेटिंग 0.5. दैट मींस व्हाट इज द डेफिनेशन दैट विल कम इनटू प्ले? द फर्स्ट वन. तो मैंने यहां पे 1 प्लस x रखा, वेयर x इज व्हाट? 3 माइनस x. सो इट इज कमिंग आउट टू बी 1 प्लस 3 माइनस x, व्हिच इज एक्चुअली 4 माइनस x. चिल्ड्रन, I have done the recording. I understand that this question, all the questions that we'll be doing today would be challenging and good. But in case you have done all the previous classes, you will definitely understand all of that. For all those who missed, like I can see that Adya has joined the class today for the first time. So, beta, I assume I forwarded the videos to you. Please watch them. In case uske baad bhi koi pareshani aati hai, no point, matlab no issues. Maine aapko kahi bachcho ko pehle bhi yahan pe doubt sessions diye hain. So जो बच्चे अभी लेट से ज्वाइन कर रहे हैं, आई कैन गिव देम इंडिविजुअल डाउट्स इन एज वेल. नो प्रॉब्लम विद दैट, ठीक है? नो इश्यूज एट ऑल. तो बिल्कुल आराम से, बिल्कुल भी हेजिटेट मत करना एनी वन ऑफ यू, राइट? मेक श्योर दैट यू आर अंडरस्टैंडिंग एवरीथिंग. इन केस यू आर नॉट गेटिंग इवन अ सिंगल थिंग, डोंट हेजिटेट इन आस्किंग योर डाउट्स, ठीक है? अब माइक, अभी तो चलो ऐसे मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो अभी माइक मत ऑन करना, लास्ट में मैं ऑन करा देता हूँ. जो डिस्कशन क्लास होती है उसमें हम लोग पूरा माइक ऑन ही रखते हैं, ठीक है? तो आई होप दिस क्वेश्चन इज फाइन, राइट? इसका वीडियो भी बन रहा है तो आपको यूट्यूब पे भी अवेलेबल रहेगा. इनके समझ में आ गया, वेरी गुड. नहीं समझ में आया, इसको अभी स्क्रीनशॉट करके रख लो, एक बार दोबारा से ट्राई करना. आ जाता है वेरी गुड, नहीं आता आस्क मी अगेन, नो इश्यूज, ठीक है? टेक अ स्क्रीनशॉट. इन केस यू हैव कॉपीड, वेरी गुड. इन केस यू हैवंट कॉपीड, यू कैन टेक अ स्क्रीनशॉट. सो आई विल प्रोसीड टू द 13th क्वेश्चन, राइट? दिस इज अगेन अ गुड क्वेश्चन, सीबीएसई क्वेश्चन है एंड 2016 के पेपर में आ रखा है. सीबीएसई आईएससी बोर्ड के सिमिलर काइंड ऑफ क्वेश्चंस ही आते हैं. बढ़िया क्वेश्चन है ये, राइट? इसमें मॉडुलस की डेफिनेशन है. ये ध्यान रखना बच्चों, ये जो क्वेश्चन है 13th वाला, ये अगर आप देखो तो कहीं ना कहीं आपको मॉडुलस की जो बेसिक डेफिनेशन है, अगर वो आपको आती है तब तो आप इस क्वेश्चन को ढंग से समझ पाओगे,
अदरवाइज थोड़ी परेशानी होगी। तो मैं पहले आपको मॉडुलस की बेसिक डेफिनेशन भी थोड़ा सा भी बता देता हूँ, अभी मैंने इधर बताया भी था राइट साइड पे लिख, लेफ्ट साइड पे लिख के, या फिर से अभी मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। ध्यान दो भाई, क्वेश्चन नंबर 13th is G and F, they are a function from R to R, that means from real number to real number, and it is defined as fx is equal to modulus of x plus x, okay? It is modulus of x plus x, and gx is modulus of x minus x, okay? Then fog and bof, find the value of this and this, okay, no problem. हमें फॉग और बॉफ दोनों निकालने हैं और फिर अल्टीमेटली हमें फिर इनकी वैल्यूज भी बतानी है कि वैल्यूज कितनी हो जाएगी, ठीक है? चलो देखते हैं। सबसे पहले तो मैं इस फंक्शन को जो हमें फॉग और बॉफ निकालने से पहले जो फंक्शन है, पहले उसकी हम बेटर अंडरस्टैंडिंग डेवलप करेंगे। ध्यान रखना, कीप इट इन इनवर्टेड कॉमास एंड नोट इट वेरी नाइसली एंड प्रॉपरली दैट व्हेनेवर यू हैव एनी फंक्शन इन्वॉल्विंग मॉडुलस, व्हेनेवर यू हैव एनी फंक्शन इन्वॉल्विंग मॉडुलस, make sure that you always redefine the function. मैंने अभी भी बताया कि modulus का जो function है, इसको हम दो तरीके से define करते हैं, एक x और एक minus x, right? बहुत basic सी बात है, 11th में आपने पढ़ रखी होगी, but फिर भी मैं repeat कर रहा हूँ। Whenever x is greater than equal to 0, it is plus x. Whenever x is less than 0, it is minus x. Because you have modulus x as a part of the function, so you will take care of that. मैं यहाँ पे fx और gx को पहले redefine कर रहा हूँ, ध्यान से देख लो। And in case anyone of you is having any problem, please stop me and ask me here itself. Okay? Don't let me move ahead. पहले इस जो definition है, इसको मैं अभी redefine कर रहा हूँ fx और gx की, इसको ध्यान से देखना। When x is greater than equal to 0, this would be x, तो x plus x is 2x. When x is less than 0, तो this will be minus x, और plus x बन जाएगा मेरे पास 0. So I'm getting two definitions. When x is greater than 0, it is twice of x. When x is less than 0, it is 0. I hope it is fine. I repeat that again. Thodi bhi doubt ho, please drop a message or raise your hand. Right? Whatever way you want, you can ask. Coming to gx. Yahan pe bhi do definitions aayengi. Modulus ko hi humne mainly redefine karna hai. When x is greater than 0. And the second is what? When x is less than 0. When x is greater than 0, this would be x. X minus x kitna ho jayega? 0. Aur agar main yahan pe x less than 0 ki baat karu, to ye minus x hoga. Minus x aur minus x kitna ban jayega mere paas? Minus of twice x. Theek hai? So I'm getting this as the definition of fx and gx. Modified definition mere paas ye mil gaya. Ab ek baat to bahut clear hai bachcho, ki hame fog aur gof jo nikalna hai, wo do definition ke liye nikalna padega. Ek greater than 0 ke liye aur dusra less than 0 ke liye. Theek hai? तो मैं दोनों डेफिनेशंस को ध्यान से इसमें देखूंगा। राइट, सम ऑफ यू हैज आस्क्ड मी समथिंग। सर नेगेटिव तो पॉजिटिव हो जाता है। हाँ, वन ऑफ यू इज सेइंग दैट नेगेटिव तो पॉजिटिव हो जाता है। देखो, नेगेटिव पॉजिटिव हो जाता है, मुझे पता था यहाँ पे आप में से कुछ लोगों को थोड़ी कंफ्यूजन आएगी। नो प्रॉब्लम, मैं इस बात को थोड़ा डिटेल तरीके से बताता हूँ। भाई आप ये कह रहे हो नेगेटिव तो पॉजिटिव हो जाता है, मॉडुलस का तो यही काम होता है। बिल्कुल सही बात है, ऐसा ही होता है, लेकिन तुम जरा वैल्यू रख के देखो तो सही। सपोज करो तुमने x की वैल्यू लेस देन 0 ली, लेट्स से यू पुट -2, राइट? व्हेन यू पुट -2, देन एज पर द डेफिनेशन इट इज माइनस ऑफ -2, और इसीलिए पॉजिटिव होता है ना भाई, राइट? दैट इज व्हाई इट बिकम्स +2, बिकॉज़ तुमने x लेस देन 0 ली। तब ये क्या बोल रहे, माइनस एक्स, तो एक्स कितना था? -2, उसमें आगे माइनस लाओगे तभी तो पॉजिटिव हुआ, ठीक है? उसी तरीके से जब तुम यहाँ पे जो सेकंड फंक्शन है gx, ये मॉडुलस x माइनस x है, तो मॉडुलस x है लेस देन 0 में तुम क्या लोगे? माइनस x लोगे, तो माइनस x और माइनस x क्या बनेगा? 2x बनेगा। आई होप दैट इज क्लियर। इन केस इट इज नॉट, रेज योर हैंड, आस्क अगेन, नो प्रॉब्लम। आस्क मी एनी नंबर ऑफ टाइम्स, नो प्रॉब्लम, बट मेक श्योर यू गॉट इट। थैंक गॉड यू गॉट इट। ध्यान रखना ये कंफ्यूजिंग है, बट हाँ इजी भी है अगर ध्यान से पढ़ोगे तो, ठीक है? x is equal to minus x हम लोग इसलिए लेते हैं because जब value negative होती है तो दो negative मिलके क्या बन जाएगा? Positive बन जाएगा ना, इसीलिए वहाँ पे minus x लिया आता है। When x is less than 0, it is minus x. Greater than 0, it is already x. अगर मैं 2 लेता हूँ तो 2 ही आएगा ना, 10 पे 10 आएगा, but minus 10 पे क्या होगा? Minus of minus 10, which is plus 10. That is why it becomes positive. Okay.
So this was the first thing to be understood, right? I don't want you to cram the solution. I want you to understand it. Okay? That is why I am going by the basic rule. Okay? Now, abhi isme mujhe kya karna hai? Abhi is question mein mujhe fog aur gough nikalna hai. Okay? Let us see. Let's say when I am talking of fog, and as you know, fog as well as gough, we are going to do it for two values. When x is greater than zero and when x is less than zero. Okay? Fog ki baat karta hu. Fog aapko maloom hai kya hota hai? It is f of gx. Right? F of gx. Greater than zero pe beta, ye gx ki value kitni hai? It is zero. Okay? Or less than zero pe, gx ki value kitni hai? It is minus 2x. I hope you are understanding. In case not, please don't hesitate. Once I'm done with the explanation, raise your hand, type your question, unmute your mic, whatever way you want to ask, you can ask. No issues. Okay? Now this is f of zero. Ab f of zero greater than zero. Greater than zero ke liye, greater than equal to zero ke liye, f of zero kitna tha? 2x. Ab yahan pe jab main x ki jagah pe zero rakhunga, what will I get? I'll get zero. And when x is less than zero, which is minus 2x, right? अब ये कितना है ध्यान से देखो बेटा ये तुम्हारा माइनस टू एक्स है ठीक है एक्स इज लेस देन जीरो ये इस पॉइंट पे बहुत ध्यान से देखना यहाँ पे अक्सर बच्चे कंफ्यूज होते हैं व्हेन एक्स इज लेस देन जीरो द डेफिनेशन इज एफ ऑफ माइनस टू एक्स हमें निकालना है एज एक्स इज लेस देन जीरो तो ये जो तुम्हारा एफ ऑफ माइनस टू एक्स है राइट ये माइनस टू इंटू समथिंग माइनस बिकॉज एक्स इज लेस देन जीरो सो माइनस टू इंटू समथिंग माइनस विल बिकम प्लस आर यू गेटिंग माई पॉइंट आई होप यस In case not, ask me again. No problem. तो क्योंकि ये जो entire चीज है मेरे पास bracket के अंदर, ये जो entire चीज है ये bracket के अंदर, this is going to be positive. Minus two is negative and x is less than zero. So negative into negative is going to be positive. यानी f की जो definition मैं यहाँ पे लूँगा वो कौन सी लूँगा? Positive की लूँगा. Positive की definition कितनी थी? 2x. That means I'm going to put 2x. और x की जगह पे कितना आएगा मेरे पास? Minus 2x. Overall, this will be minus 4x. So when x is less than 0, this is coming out to be what? Minus 4x. Okay? When it is greater than 0, it is coming out to be 0. Okay? Ye dhyan rakhna hai. Ab main agar yahan pe aage value nikalta hu, yani ki hume ek aur kaun si value nikalni hai, hume isme gough calculate karna hai. Okay? Gough calculate karna hai. Gough ki bhi do definition lunga main. One for x greater than equal to zero, and the other would be for x less than equal to zero. और यहाँ पे मेरे पास क्या आएगा? G of f(x). G of f(x). अब देखना है कि f(x) कितना आ रहा है। तो बहुत इजी है। Greater than zero पे हमारे पास f(x) कितना था? f(x) हमारा 2x था। और less than zero पे f(x) कितना था बच्चों? This was zero. ठीक है? अब ये देखना है कि आखिर ये value आ कितनी रही है? Let us check. तो G of 2x. Okay. Greater than zero है। greater than zero पे g of anything is always zero तो ये तो zero हो गया और less than zero पे it was minus 2x और x value कितनी है zero तो minus 2 into zero will be what zero तो समझने की बात ये है बच्चों that fog will be zero for x greater than zero और fog will be minus 4x for x less than zero cough will be zero for all the values if you see less than zero के लिए भी और greater than zero के लिए भी it is coming out to be zero ठीक है इस क्वेश्चन को मैं पहले कंप्लीट करता हूं फिर मैं आपसे डाउट्स पूछूंगा कि आपको समझ में आया कि नहीं अब मुझे इसमें तीन पार्ट और दे रखे हैं दैट वी आर सपोज्ड टू फाइंड फॉग ऑफ -3 फॉग ऑफ 5 एंड गॉफ ऑफ -2 आई होप वंस वी हैव डन द फर्स्ट पार्ट द रिमेनिंग थ्री पार्ट्स आर एक्सट्रीमली सिंपल देखो फॉग ऑफ -3 फॉग ऑफ -3 -3 यानी लेस देन 0 राइट लेस देन 0 के लिए डेफिनेशन क्या थी मेरे पास माइनस ऑफ 4x ये कितना हो जाएगा माइनस फोर इंटू माइनस थ्री द आंसर वुड बी 12 व्हेन दे आर सेइंग व्हाट इज फॉग ऑफ 5 सो फॉग ऑफ 5 इज नथिंग बट एक्स इज व्हाट ग्रेटर देन 0 ग्रेटर देन 0 के लिए फॉग कितना था इट वाज परमानेंटली 0 नो इश्यूज नाउ द थर्ड पार्ट एंड द फाइनल पार्ट वाज गॉफ इज इक्वल टू -2 तो गॉफ इज परमानेंटली 0 नॉट अ प्रॉब्लम अगेन तो इस तरीके से दिस शुड बी द रिस्पेक्टिव आंसर्स लेट अस चेक दिस वाज क्वेश्चन नंबर 13 सो इट इज 0 -4x लेस देन 0 के लिए एंड 12 0 एंड 0 सो आई होप दैट इज व्हाट वी हैव अचीव्ड
let me know if there is any problem. I'll wait for your responses. If it is understood, raise your hand. Else, type in the chat box. If it is understood, just raise your hand. You can use the chat box in case you want me to repeat any specific point. So I hope it is fine. I cannot read any, I cannot get any chat message. So I hope it is clear. That's very good. So it was a good question and you understood in one go. That's very good. बहुत अच्छी बात है. तो अब तुम देखोगे कि इस exercise में तुम्हारे पास और कुछ खास ऐसा बचता नहीं है. ठीक है? You don't have much thing left. We have done the entire exercise 2.3, right? Including yesterday and today's class. So I'll proceed to some better questions now. Right? Samriddhi, I remember you still be looking for exercise 2.2 last two questions. So we'll be doing that in the last part of the class. Okay? First of all, we'll be doing this composition functions. Okay? अब देखो ये कुछ NDA के questions हैं. NDA और IIT questions भी मैंने कुछ collect किए जो पिछले years में पूछे गए. Right? We should not limit ourselves only to the school studies, but अभी थोड़ा सा और explore भी करेंगे, अपने concepts develop करेंगे तो अच्छा रहेगा. So let us see. There is a function given to us, and this function is f(x) is equal to x minus 1 upon x plus 1, and we need to find what is f(x) plus 1 and f(x) minus 1. साथ में plus x भी है. ठीक है, चलो करके देखते हैं. Let me do it for you. First question है, मैं करके बताता हूँ, ध्यान से देखो. हमें f(x) plus 1 और fx minus 1 plus x की वैल्यू पूछी गई है. कुछ नहीं करना, स्ट्रेट अवे सिंपल डेफिनेशन अप्लाई कर देनी है. x की वैल्यू fx की वैल्यू में रख रहा हूँ, which is x minus 1 upon x plus 1 प्लस करना है, और यहाँ पे x minus 1 upon x plus 1 यहाँ माइनस करना है. लास्ट में जो भी आएगा उसमें x ऐड करेंगे. ठीक है, एलसीएम लेकर के कैलकुलेट करते हैं. एलसीएम लिया, x minus 1 as it is रहा, ऊपर मेरे पास x plus 1 आ गया. I hope you remember LCM मेरे पास दोनों जगह पे सेम आएगा, तो that will be cancelled out, right? But after taking the LCM, right? After taking the LCM, not like this. After taking the LCM, तो यहाँ मैंने minus of x plus 1 रखा, और साथ में ये plus x नहीं भूलना. Plus x मेरा right side पे अलग लिखा हुआ है. So this minus 1 plus 1 is gone, and this plus x and minus x is gone. This is coming out to be 2x. 2x, right? और नीचे आ रहा है मेरे पास minus one, which is minus two. साथ में एक plus x भी है. ध्यान से देखो, this minus x plus x, which is definitely zero. So the answer for question number 58 is zero. I hope it is clear. Raise your hand if it is clear. That was easy. Gradually you will find that we'll move on to better questions. Right. None of you is typing anything in the chat box, so I assume you are understanding everything. Okay? I assume you are understanding everything. If you face any problem, don't hesitate in typing anything in the chat box. You can give a personal message or a general message, whatever you want. Okay. Coming to question number 59th. Let's see. 59th. You can also try. You can also try. f of 2x is equal to what? देखो कंपटीशन का क्वेश्चन है, थोड़ा इनोवेटिव अप्रोच आपसे डिमांड करता है, मुश्किल नहीं होता है, बट यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि आपके पास टाइम लिमिटेड होता है, राइट? अब f of 2x है, fx की डेफिनेशन x minus 1 upon x plus 1 है, तो ऑब्वियस सी बात है, f of 2x कितना होगा? 2x minus 1 over 2x plus 1, ठीक है? That is the basic definition. अब यहाँ पे मैंने ये देखना है कि इनमें से कौन सा सही होगा, ठीक है? अगर मैं fx plus 1 और fx plus 3 अगर करने की सोचता हूँ, तो because इसमें option से जाना ही बेहतर होगा, okay? It's always good to go by option, है ना? This is the correct answer, but हमें अभी आपको नहीं पता कि this is the correct answer, ठीक है? तो हमें option से देखना पड़ेगा. ये option अगर मैं check करता हूँ, x plus 1 up over x plus 3, ठीक है? x plus 1 over x plus 3. fx की definition कितनी है? fx की definition है x minus 1 over x plus 1. तो
तो यहाँ पे मेरे पास प्लस वन आया, यहाँ पे नीचे मेरे पास प्लस थ्री। देखो इसको मैं आगे कैलकुलेट नहीं करूंगा, यू मे आस्क मी व्हाई, बिकॉज आई एम सीइंग दैट आई एम गेटिंग एन एक्स हियर, आई एम गेटिंग एन एक्स हियर, आई विल बी गेटिंग टू ट्वाइस ऑफ एक्स इन द न्यूमरेटर, whereas in the denominator I can clearly see that I am going to get 4x. So upar 2x aur niche 4x. To yahan pe iske aage main calculation isko simplify nahi karunga, I won't waste my time, right? I'm not going to waste my time after proceeding, matlab iske aage main koi bhi calculation nahi kar raha, matlab first option is gone for me, yahan pe first option is gone. Similarly second option bhi mujhe orally samajh mein aa raha hai कि ये because same expression is there fx plus 1, तो ऊपर मुझे क्या मिलने वाला है, twice x मिलने वाला है, right? twice x मिलने वाला है, नीचे अगर आप देखो तो ये thrice हो रहा है, right? ये thrice हो रहा है, और denominator में because ये वाली चीज thrice हो गई ना, इतना ही तो difference है, this is the only difference, right? तो ये thrice हो गया और ये plus हो गया, तो ऊपर 2x रहा लेकिन अभी नीचे 4x हो गया, ये तो नहीं चलेगा ना, we need 2x in the numerator as well as 2x in the denominator, so definitely b option is also gone. I hope you are understanding, ठीक है? Now when I proceed to the third one, they are saying thrice of fx and नीचे कह रहे हैं ये plus 3, ठीक है? यहाँ पे अगर मैं देखता हूँ तो मुझे 3x plus x 4x दिख रहा है और यहाँ भी 4x दिख रहा है, तो हाँ अब हो सकता है कुछ चीजें कैंसिल हो, चलो देखते हैं। This is 3x minus 3, LCM लूँगा, that will be x plus 1 in the numerator. नीचे अगर मैं देखता हूँ x minus 1 मिलता है और ये मुझे 3 times x plus 1 मिल रहा है, ठीक है? So overall, what do I get? I get 4x minus 2 over. ये कितना आ गया? 4x plus 3 minus 1, which is plus 2. अगर आप 2 common ले लो, you get exactly what you want. It is 2x minus 1 in the numerator, and it is 2x plus 1 in the denominator. And the 2, which is common in numerator as well, that is gone. So quite obvious, which is the correct answer? Option number C. इस question में समझने की बात ये है. देखो एमसीक्यू तुम्हारे सीबीएसई बोर्ड में भी आने वाले हैं और ये क्वेश्चन कोई बहुत मुश्किल नहीं था, ऐसा क्वेश्चन बोर्ड में भी आ सकता है, ठीक है? तो समझने की बात ये है कि अब एमसीक्यू में इस बार भी जो जिन बच्चों ने बोर्ड का एग्जाम दिया है, योर सीनियर्स, राइट, उन कई बच्चों ने जिनका पेपर छूट गया, राइट, उन्होंने क्या किया, एमसीक्यू की वेटेज कितनी है, 20 मार्क्स, बल्कि 10 मार्क्स, राइट, और उसमें जो स्टार्टिंग के जो 20 क्वेश्चन हैं 1-1 मार्क्स वाले, बच्चे वहाँ पे बहुत सारा टाइम वेस्ट कर रहे हैं, ठीक है? तो उसके लिए जो तुम्हारी मेथडोलॉजी होनी चाहिए वो ऐसी होनी चाहिए दैट यू डोंट नीड टू सॉल्व एवरीथिंग, राइट? व्हेन यू आर सॉल्विंग अ 4 मार्क्स क्वेश्चन, अ 6 मार्क्स क्वेश्चन, अ 2 मार्क्स क्वेश्चन, यू हैव टू बी, यू नो, यू हैव टू यूज अ डिफरेंट अप्रोच, बट व्हेन यू आर सॉल्विंग एन एमसीक्यू क्वेश्चन, यू हैव टू बी वेरी क्लियर दैट यू डोंट नीड टू सॉल्व, यू जस्ट नीड टू आइडेंटिफाई व्हाट इज करेक्ट, दैट इज ऑल. अंडरस्टैंड द डिफरेंस चिल्ड्रन, व्हेन एवर यू आर सॉल्विंग a 4 mark, a 2 mark question, you are getting marks for the steps. But when you are solving an MCQ, whether in competition or in CBSE or anywhere, just understand one thing, that you are not going to get marks for your steps. If the option is correct, you get all the marks. If the option is wrong, you don't get even 0.5. So please be very clear, when you are getting an MCQ, you do it the way MCQ is supposed to be done. Okay? Options utna hi maine check kiya जितने की रिक्वायरमेंट थी, अननेसेसरी कैलकुलेशन मैंने बिल्कुल भी नहीं की, ठीक है? ओके, आई विल प्रोसीड टू 60th क्वेश्चन, द लास्ट क्वेश्चन ऑन दिस स्लाइड. आई होप इट इज क्लियर, एल्स यू कैन ऑलवेज यूज द चैट बॉक्स. क्वेश्चन नंबर 60, दे आर सेइंग f(x) इज व्हाट, इट इज fof, राइट? वी शुड अंडरस्टैंड f(x) इज fof. तो ये fx कितना है, fx इज x minus 1 ओवर x plus 1. Now, यहाँ पे अभी f की बेसिक डेफिनेशन, तो अब हर x की जगह पे मेरे पास क्या आएगा, हर x की जगह पे x minus 1 x plus 1 आएगा, ठीक है? मैंने ऐसा ही किया, x minus 1 over x plus 1 minus 1 over x minus 1 x plus 1 plus 1, ठीक है? plus 1. सिंप्लीफाई करना है, कुछ खास काम है नहीं, इजी क्वेश्चन था ये वाला भी, माइनस बस कैलकुलेशन ध्यान रखना, राइट? इस तरह के क्वेश्चन में अक्सर बच्चे थोड़ा ज़्यादा रिलैक्स हो जाते हैं और फिर कैलकुलेशन मिस्टेक हो जाती है. एक्स प्लस वन न्यूमरेटर डिनोमिनेटर का वो कैंसिल हो रहा है बेटा, और ये प्लस एक्स माइनस एक्स इज गॉन, नीचे माइनस वन प्लस वन इज गॉन, आई एम लेफ्ट विद माइनस वन एंड माइनस का माइनस वन, सो इट इज कमिंग आउट टू बी माइनस टू,
Niche, I am getting twice of x. So I am getting minus of 1 by x. Minus of 1 by x. So what is the answer? Answer is C. Okay, some of you have sent me some message. Let me check what is the message. C, okay. Salman has done it. Very good, beta. Shabash. Aage question dekhte hain kaun karta hai. Let us see. Lobby, open challenge to all of you. I'll wait for 2 minutes and I'll check aapne se kaun log sahi sahi kar paate hain. Thoda badhiya question hai, to main tumhe 2 minute ka time de raha hu. I'm watching all of you. Right? 2 minutes for 77 and 78. Time starts now, children. In case you get the answer, you can type your answer in the chat box. If you get the answer, type your answer in the chat box. 77 and 78. Okay, I've got one answer from Samriddhi. She is saying 77 ka A. 77 का सी दे रखा है. जो आंसर मेरे पास है उसमें 77 का सी दे रखा है. ओके, सी इज वन. मे बी यू वांट टू से इट इज वन. ओके, सो इन केस यू हैव गॉट वन, दैट इज एब्सोल्युटली करेक्ट बेटा. व्हाट अबाउट 78? यू स्टिल हैव वन मोर एंड यू स्टिल हैव ऑलमोस्ट 30 सेकंड्स लेफ्ट. Anand is saying it is C. Yes, it is C. Absolutely good. Very good. What about 78? 3 people have done. 4 people have done. That's very good. That's very good. Now, this is good. No, once you start solving questions, that is where I get more confidence, and I'm sure even you get more confidence. In mathematics, the best thing is the question hone lag jate hain to acha lagta hai. Nahi hote to mathematics bahut buri lagti hai. Okay? That is why, instead of moving ahead with the syllabus, I decided to go for some discussion classes and do some good questions. Okay? Chalo, that's very good. Some of you are giving me responses and that's very encouraging. Chalo bhai, dekho. Main zyada time nahi lagaunga because 4:15 tak ki maine class schedule ki hai. To ek bar dekhte hain. Uske baad bhi hum log class extend kar sakte hain, koi issue nahi hai. 77th question dekh rahe hain beta. जिनका हो गया बहुत अच्छी बात है, दे कैन ट्राई क्वेश्चन नंबर 78. जिनका नहीं हुआ 78 का आंसर मैं तुम्हें बता देता हूं. 78 का आंसर इज ऑप्शन नंबर बी. ओह, पीपल आर टेलिंग मी वेरी गुड. 77 का ए भी कोई बोल रहा है, राइट? आई थिंक दैट इज रॉन्ग आंसर. की में 77 का सी दे रखा है बेटा. तो चलो मैं डिस्कस कर देता हूं, ठीक है? यू प्लीज पे अटेंशन. 78 का बी इज द करेक्ट आंसर व्हिच इज रिटन इन द बुक. ठीक है, आओ देखो. अभी मैं डिस्कस कर रहा हूँ, मैं दोनों क्वेश्चन डिस्कस कर रहा हूँ. यू कैन पे अटेंशन. सही है सर, बहुत बढ़िया, शाबाश शाबाश, वेरी गुड. जिसका सही है वो ऐसा करो, जरा ये क्वेश्चन नंबर 8 करके बताओ. स्क्रीनशॉट ले लो और जरा ये क्वेश्चन नंबर 8 करके बताओ, ठीक है? बिकॉज ये जो दो क्वेश्चन रह गए ना इधर, ये 79, 78, ये थोड़ा सा आपके स्कोप से बाहर हो रहा है. बिकॉज इसमें सिर्फ फंक्शन नहीं, इसमें कुछ और कॉन्सेप्ट भी लग रहा है. हालांकि इतना मुश्किल नहीं है, राइट? वी कैन डिस्कस इवन दिस क्वेश्चन. चलो पहले मैं 77 डिस्कस कर लेता हूँ, उसके बाद फिर देखते हैं. आइए, यू कैन ट्राई 79, 78 इन केस यू हैव डन द प्रीवियस वंस. 77 देखो मैं डिस्कस कर रहा हूँ. पहली चीज है कि हमें समझ में आना चाहिए एफ एक्स क्या बोल रहे हैं, ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन बोल रहे हैं. अब जिन लोगों ने ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन ठीक से किया नहीं है या समझा नहीं है, उनको इस क्वेश्चन में परेशानी होगी, राइट? और जीएक्स कह रहे हैं मॉडुलस फंक्शन, दिस इज मॉडुलस फंक्शन. जिन्होंने भी इन दोनों फंक्शन को नहीं समझा है, उसमें से एक तो मैंने अभी ऑलरेडी समझा दिया है, राइट? सेकंड फंक्शन आई हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन्ड इन द प्रीवियस क्वेश्चन. तो फर्स्ट फंक्शन के बारे में थोड़ा सा बेसिक बता देता हूँ, इनकेस आप में से किसी ने भी अगर इसको नहीं कर रखा है पहले से, थोड़ा ध्यान से सुन लेना. वेन एवर यू आर डीलिंग विद ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन, that means the output will always be an integer, right? Let me say, we need to find what is the greatest integer function for 2. That will be 2. What is the greatest integer function for 10? It will be 10. What will be the greatest integer function for minus 10?
it will be minus 10. If it is an integer, the output will be the same thing. But the point to be understood is when it is not an integer, let's say it is plus 2.9 or it is minus 10.2. अक्सर बच्चे यहाँ पे राउंड ऑफ करते हैं. प्लीज बी वेरी क्लियर अबाउट इट, राउंड ऑफ नहीं करते बेटा. इसमें क्या करते हैं कि अगर ये इंटीजर है फिर तो वही आउटपुट है, अगर इंटीजर नहीं है देन से उसको आप नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट कर दो. 2.9 कह रहे हैं तो उसके लेफ्ट साइड पे जो फर्स्ट इंटीजर होगा दैट विल बी द आउटपुट. आंसर कितना होगा? 2. नेक्स्ट वैल्यू कौन सी कह रहे हैं? दे आर सेइंग -10.2. इसके लेफ्ट साइड पे जो फर्स्ट इंटीजर होगा दैट विल बी द आंसर. द आंसर विल बी -11. सो द फर्स्ट थिंग वाज टू अंडरस्टैंड द ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन को हम लोग बिल्ड कैसे करते हैं. आई होप विद दीस बेसिक एग्जांपल्स यू कुड हैव डेवलप्ड द बेसिक अंडरस्टैंडिंग ऑफ ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन. नाउ वी आर इन अ स्टेट टू मूव अहेड विद दिस क्वेश्चन. ध्यान से देखो, मैं करके बता रहा हूं तुम्हें. द क्वेश्चन इज 77. सो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं एक इकट्ठे कर दे रहा हूं, बहुत इजी क्वेश्चन था. जिनको बेसिक अंडरस्टैंडिंग डेवलप थी उनके लिए क्वेश्चन बहुत इजी था. गॉफ ऑफ -5/3 माइनस, ध्यान से देखो कितने आसानी से कर सकते थे. जिन लोगों ने कर भी लिया वो भी ध्यान से देख सकते हैं. आई एम श्योर यू हैव समथिंग टू लर्न. गॉफ ऑफ -5/3, फॉग ऑफ -5/3, इनके बीच का डिफरेंस कितना है दैट वी नीड टू फाइंड. ओके, सो आई होप यू नो दैट दिस इज जी ऑफ एफ एक्स, और एफ एक्स कितना है? -5/3. -5/3 अगर तुम ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन में -5/3 रखोगे बेटा. अभी अभी मैंने तुम्हें इसकी बेसिक डेफिनेशन बताई. ये क्या होता है इसका कि जो भी हमारे पास नॉन इंटीग्रल पॉइंट है इसकी वैल्यू कितनी आएगी? -1.66. यानी इसका आउटपुट क्या होगा जो इसके नंबर एंड पे इसके लेफ्ट हैंड साइड पे है? यानी इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी मेरे पास? -2. मेरी बात समझ में आ रही है? -3 को मैंने कैसे किया, -5/3 को कैसे किया, -2. ठीक है, नाउ ओके आई गॉट सम मैसेज. Let me check. 78 का भी. Okay, that's very good. अच्छी बात है. ध्यान से देखो भाई. I'll proceed with this. ठीक है? ध्यान से सुनो सब लोग. अगर आंसर आ भी गया फिर भी सुनो ध्यान से. F of g. ठीक है? अब g क्या है? मॉडुलस फंक्शन. तो कोई टेंशन नहीं. मॉडुलस क्या करेगा? नेगेटिव को पॉजिटिव बना देगा. तो ये -5/3 है तो क्या रह जाएगा? ये +5/3 रह जाएगा. और यहाँ अब क्या आ गया मेरे पास? g of -2. g क्या है? ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन है. राइट, सॉरी मॉडुलस फंक्शन है. तो जी ऑफ -2 क्या बन जाएगा? +2 बन जाएगा. और एफ ऑफ 5/3 ये क्या है? आपका ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन है. तो ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ 5/3. अब ये वैल्यू कितनी आ गई बच्चों? दिस इज 1.6666. इसके लेफ्ट साइड पे फर्स्ट इंटीजर क्या आएगा? 1. तो इतने ध्यान से देखो, अगर तुम्हें सारी चीजें आती थी जो मैंने बेसिक्स बताए तो एक्चुअली में ये क्वेश्चन सिर्फ 3 स्टेप का है. राइट, सॉरी 2 - 1 = 1. ये क्वेश्चन सिर्फ 3 स्टेप का है एंड यू गेट द आंसर एज सी. ठीक है, प्रोवाइडेड यू अंडरस्टैंड द बेसिक थिंग्स. ठीक है, अगर बेसिक बातें पता है तो इट इज वेरी गुड एंड इट इज इजी. आई विल कम टू 78 एज वेल. 78 क्वेश्चन भी आइए डिस्कस करते हैं. क्वेश्चन नंबर 78, लेट्स सी 78 का आंसर जो है बुक में, दैट इज बी ऑप्शन. राइट, दैट मींस वी शुड गेट अ 0. ठीक है, ध्यान से देखो. अब नाउ दैट यू नो द बेसिक्स, करने का पैटर्न क्या होना चाहिए. राइट, एमसीक्यू को एमसीक्यू स्टाइल में ही सॉल्व करना है. इस बात को ध्यान रखना बेटा, एमसीक्यू शुड बी सॉल्व द वे. राइट, कभी भी उसको हमें बहुत लेंदी मेथड से नहीं करना है. हाँ, अगर आपकी अंडरस्टैंडिंग अच्छी है, बेसिक्स आपने सही ढंग से पढ़ा है, तो इट इज ऑलवेज गोइंग टू बी इजी. एफ क्या था हमारे पास? एफ वॉज द ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन. तो मैं -9/5. राइट, -9/5. राइट, अगर ये -9/5 है तो ये 1 point something ही होगा नेगेटिव में. और नेगेटिव में अगर मेरे पास 1 point something है तो उसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी? -2. यस और नो? ठीक है, तो ये आ गया मेरे पास एफ ऑफ -2. जी ऑफ जी, ठीक है, -2 का कितना हो जाएगा? बिकॉज जी इज ग्रेटेस्ट मॉडुलस फंक्शन तो ये तो +2 हो जाएगा. ठीक है, अब ये मैं अगर देखूँ तो ये -2 तो इंटीग्रल पॉइंट है. माइनस इंटीग्रल पॉइंट पे एज इट इज वैल्यू आ जाती है. और ये ग्रेटेस्ट इंटीजर है, मॉडुलस है, एज इट इज 2 आ जाएगा. सो व्हाट इज गोइंग टू बी द वैल्यू? द वैल्यू इज गोइंग टू बी 0. ध्यान से देखो कितने आसान क्वेश्चंस थे ये. राइट, विद इन 20-30 सेकंड्स इसके आंसर आपको आ जाना चाहिए था, प्रोवाइडेड यू न्यू व्हाट वी डिस्कस्ड एज द बेसिक थिंग्स. इफ इट इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू, शैल आई प्रोसीड टू द नेक्स्ट क्वेश्चन? राइट,
ये जो 7980 है, मैं इसको अभी फॉर द टाइम बीइंग स्किप कर रहा हूँ, बिकॉज अभी ये कंपोजिट फंक्शन से थोड़ा सा हटके है, मैं इसको अभी डिस्कस नहीं कर रहा, ठीक है। वंस वी प्रोसीड अहेड विद द सिलेबस, तो इन क्वेश्चंस को करने के लिए जो बेसिक चीजें चाहिए हम उनको डेवलप कर लेंगे, फिर हम इसको डेवलप कर, फिर हम इसको भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। अब ये मैंने एक क्वेश्चन आपके लिए दिया था, क्वेश्चन नंबर 8 IIT 2001 का क्वेश्चन है। लेट अस सी हाउ टू गो अबाउट दिस। आइए देखते हैं। fx is equal to alpha x upon x plus 1 and x is not equal to minus 1, they've given that, okay? Then for what value of alpha f of fx is equal to x, ठीक है, हमें ये बताना है कि अल्फा के किस वैल्यू के लिए ऐसा होगा। अच्छा, someone has given me the answer, that's great Samriddhi, I'm glad you have given the answer as root 2. Okay, let me check what is the answer. Question number 8, IIT question, question number 8, it is given as b beta. It is minus 1 in the answer key. Let's see, aiye dekhte hain, abhi discuss karte hain. It is given as question number 8, yes, it is d only. Chalo dekh lete hain, abhi discuss karta hun, aapke saath se discuss karta hun. Dhyan se dekho. F of fx is equal to x, ye hame dena hai. Okay, basic definition apply karte hain. फॉफ अप्लाई हो रहा है, कंपोजिट फंक्शन का है। देखो किस तरीके से क्वेश्चन आईआईटी तक में आए हैं, एनडीए तक में आए हैं, इन सबको हम लोग हर लेवल पे जाके देख रहे हैं, राइट। एंड आई एम श्योर यू आर नॉट फाइंडिंग देम वेरी डिफिकल्ट, डेफिनेटली दे आर स्लाइटली बेटर देन द बोर्ड लेवल क्वेश्चंस, बट यस दे आर नॉट वेरी डिफिकल्ट, राइट। यू मस्ट बी एबल टू अंडरस्टैंड एज यू हैव डन द बेसिक्स वेरी नाइसली, तो यू शुड डू एनी लेवल क्वेश्चन नाइसली। तो ये एफ ऑफ अल्फा एक्स प्लस एक्स प्लस वन आ गया, राइट। अभी मैं इसमें डेफिनेशन में अप्लाई करता हूँ, तो x की जगह पे अल्फा x अपॉन x प्लस 1 आएगा, तो मैंने अल्फा और x की जगह पे अल्फा x अपॉन x प्लस 1 रखा, बेसिक डेफिनेशन में, ठीक है। इट इज अल्फा x ओवर x प्लस 1 प्लस 1 एंड एज पर द क्वेश्चन दिस इज गिवन एज 1, सॉरी दिस गिवन एज x, f o f इज गिवन एज x, ठीक है। चलो इसको सिंपलीफाई करके देखते हैं कितना आ रहा है। Let us see this. So I'm getting alpha square x in the numerator. Denominator में ये as it is मेरे पास कितना x plus 1 आएगा उसको मैं cancel कर रहा हूँ। ये मुझे मिलेगा alpha x plus x plus 1. This is equal to x. Children, the moment I reach this point, now there are two ways. Either I solve it. Right, some of you is texting me something. Seventh ka A. Seventh ka B is correct, beta. Koi nahi, dekho. Discuss karte hain. Koi problem nahi hai, right? Achhe questions hain, to thoda samajhne mein pareshani ho sakti hai. But haan, dekho. Kisi bhi level ka question ho, IIT hai, NDA hai, board hai, kuch bhi hai. Right? Maine sirf tumse itni baat kahi कि अगर एमसीक्यू क्वेश्चन है तो तुम उसे एमसीक्यू के स्टाइल में ही सॉल्व करोगे, राइट। यहां तक तो आई होप इट इज क्लियर दैट एफओएफ इज इक्वल टू अल्फा स्क्वायर एक्स अपॉन अल्फा एक्स प्लस 1 इज इक्वल टू एक्स। नाउ वी नीड टू फाइंड द वैल्यू ऑफ एक्स। तो दो तरीके हैं, या तो मैं इसको पूरा पूरा क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाऊं और फिर सॉल्व करूं, या फिर इसका एक तरीका बहुत सिंपल सही है कि मैं स्ट्रेट अवे यहाँ पे अल्फा की वैल्यू रख दूं। अल्फा की जिस वैल्यू के लिए ये सेटिस्फाई हो जाएगा, काम हो जाएगा ना, तो मैंने अल्फा की वैल्यू रखी, राइट। अल्फा की वैल्यू अगर मैं रूट टू रखता हूँ, हालांकि मैं स्ट्रांगली सजेस्ट करता हूँ कि इन केसेस में आपको सिंपल वैल्यू से शुरू करना चाहिए, यानी आई वुड स्टार्ट विथ 1, देन आई विल गो टू माइनस 1 एंड देन आई विल गो टू, मतलब ऑप्शंस भी पिक करने का ना एक पैटर्न होता है, वो पैटर्न पिक करो जिसमें तुम्हें एफर्ट्स कम लगाने पड़े। मैं जरूरी नहीं है कि मैं ऑप्शन ए से ही शुरू करूँ, राइट। आई विल स्टार्ट विथ द इजिएस्ट ऑप्शन जिसको चेक करना ईजी है। तो मैं अगर 1 पे चेक करता हूँ तो ये मेरे पास लेफ्ट हैंड साइड पे कितना आ रहा है, ये हो गया मेरे पास x और नीचे आ गया 2x plus 1. This is definitely not equal to x, hence this cannot be the answer. मैं minus 1 पे चेक करता हूँ बेटा, minus 1 पे ऊपर x ही रहेगा, ये minus x और plus x मेरा गया तो बचा सिर्फ x, तो definitely option number D is going to be correct. बात को समझो, efforts उतने ही लग रहे हैं, राइट। एफर्ट्स उतने लग रहे हैं जितने लगने चाहिए और आंसर तक आप कितनी जल्दी पहुंच पा रहे हो, ठीक है। तो इस बात को समझना है कि वंस वी हैव रीच दिस स्टेज, राइट, अल्फा स्क्वायर एक्स अपॉन अल्फा एक्स प्लस 1, राइट,
उसके बाद मैं स्ट्रॉन्गली सजेस्ट करता हूँ कि आपको इसको सॉल्व करने की जरूरत नहीं, यू जस्ट नीड टू आइडेंटिफाई द करेक्ट आंसर, दैट्स ऑल। इसमें करेक्ट आंसर कितना दिख रहा है, साफ साफ दिख रहा है, मैंने 1 रख के देखा है कितना आ गया, x upon 2x plus 1, that is definitely not equal to x, ठीक है? तो x की वैल्यू मैंने फिर माइनस वन रखी, माइनस वन रखी तो स्ट्रेट अवे x आ गया, दैट इज ऑल गॉन, बिकॉज चार में से कोई एक ही सही होगा ना। तो यहाँ पे I'll go for option number D, A और B मैं चेक भी नहीं करूंगा। Let me know if it is clear to you. Question number 8, if it is clear to everyone, let me see your hands, please. Let me see your hand, please. Okay, fair enough. In case there is any problem, you can write a message in the chat box. 416, 413, 79 ka 2. ओके देखते हैं बेटा, चलो अभी प्रोसीड अहेड। अब क्योंकि टाइम थोड़ा सा एक्स्ट्रा हो रहा है तो मैं ज़्यादा लंबी क्लास नहीं रखूंगा, आई वुड लाइक टू फिनिश इट इन नेक्स्ट 5 मिनट्स। नाउ एज आई प्रॉमिस्ड यू कि स्कूल लेवल के जो 2 क्वेश्चंस थे जो हमने कल स्किप कर दिए थे, पहले मैं उन पे आऊंगा, राइट। कल हमने स्कूल लेवल के 2 क्वेश्चन स्किप किए थे, एक्सरसाइज 2.2 के लास्ट 1-2 क्वेश्चन थे जो हमने कल स्किप किए थे। इनमें से आप में से कुछ बच्चों ने मुझे इसका आंसर डिस्कस भी किया था 11th एंड 12th, राइट। तो ये क्वेश्चन बड़े इजी हैं और आसानी से हो सकते हैं। द मेन थिंग वाज कि हम लोग इसको रिप्रेजेंट कैसे करेंगे, हाउ वुड वी रिप्रेजेंट इन आवर स्कूल एग्जाम। तो चलो देखो, स्कूल लेवल के एग्जाम में और स्कूल लेवल के क्वेश्चन में स्टेप्स डेफिनेटली मैटर करते हैं। तो अगर ये सब्जेक्टिव के फॉर्म में ही पूछा जाता है एक तो, राइट, तो इसमें आप किस तरीके से इसको डील करोगे इस पे ध्यान दो। क्वेश्चन नंबर 11 मैं देख रहा हूँ, क्वेश्चन नंबर 11 में हमारे पास इन्होंने 2 एग्जाम्पल, ये मैंने कल भी डिस्कस किया था, रिपीट कर देता हूँ, 12 और 13 भी बना बता दूंगा, ठीक है। शायद 13-14 आप कह रहे थे ना समृद्धि, यू आर आस्किंग 13 and 14 क्वेश्चन आई गेस। These 2 questions were done yesterday, but still, in case anyone of you have missed yesterday's class, I haven't recorded it. So, main isko fir se discuss kar deta hun. 11th question. 11th question tha beta ki fourteenth bhi main discuss kar dunga. 13, 14, jo whatever you say, will be discussing. Dekho, main cheez hai isko likhna kaise, is baat ko samajhna. Give 2 examples of F and G such that BOF, अब तुमने इतने अच्छे-अच्छे questions कर लिए हैं कि ये question अब तुम्हें आसान लगने चाहिए, right? You should find them easier, much easier with respect to what you have just done, ठीक है? BOF is onto, but F is not onto, ठीक है? Onto का मतलब मैंने आपको क्या बताया था? Onto का मतलब मैंने आपको बताया था कि जब कभी भी range is equal to the codomain. Is equal to the codomain, it is an onto function, ठीक है? तो f जो है वो onto नहीं होना चाहिए, ठीक है? तो यहाँ पे काफी सारे examples कलिशा ने मुझे suggest किए थे, remember, right? F is not onto, तो f को हम लोग क्या करते हैं? F को हम लोग x square लेते हैं। The moment we take f x is equal to x square, right? We understand that f is not going to be onto. Why? Because हमारे पास range में है, क्योंकि यहाँ ध्यान से देखो, तुम्हारे पास domain में natural numbers हैं। जब तुम 1 रखोगे तो 1 आएगा, 2 रखोगे तो 4 आएगा, 3 रखोगे तो 9 आएगा। दैट मींस आपके पास जो रेंज में वैल्यूज आएंगी वो कैसी वैल्यूज आएंगी, सही? आपके पास सिर्फ परफेक्ट स्क्वायर्स ही आएंगे रेंज में। यू विल गेट 1, यू विल गेट 4, यू विल गेट 9 एंड सो ऑन, राइट? द नंबर्स लाइक 2, 3, 5 दे आर नॉट अ पार्ट ऑफ द रेंज, राइट? दे डू नॉट बिलोंग टू द रेंज। गेटिंग माय पॉइंट? As they do not belong to the range is not equal to the codomain. And what is the codomain? The codomain is natural number. Okay. Whereas in the range, you are getting only the natural numbers, which are perfect squares. So, and you'll write all this. What I'm saying, you'll write all this. Okay. Range is equal to this. You can straight away write like this, that 2 does not belong to n, which is the given codomain. Okay. Hence, it is not onto. Hence, it is not onto. ठीक है? ये हमने इस तरीके से represent किया। हमें ये function देना था, तो मैंने fx एक definition दी। अब g को भी देना पड़ेगा, ठीक है? तो gx हम लोग जो है,
यहाँ पे लेट्स से मॉडुलस ऑफ एक्स ले लेते हैं, बिकॉज जी के बारे में दे हैव नॉट गिवन एनी कंस्ट्रेंट, जी कैन बी एनीथिंग. वी हैव टू जस्ट मेक श्योर दैट दे टॉक ऑफ गॉफ. सो दिस गॉफ शुड बी एन ऑन टू फंक्शन, राइट? गॉफ शुड बी एन ऑन टू फंक्शन. गॉफ कहाँ से कहाँ तक होगा? नेचुरल नंबर टू नेचुरल नंबर, ठीक है? एफ का जो भी डोमेन है और जी का जो भी को डोमेन है, तो नेचुरल नंबर टू नेचुरल नंबर. सो गॉफ इज गोइंग टू बी फ्रॉम वेयर टू वेयर, फ्रॉम नेचुरल नंबर टू नेचुरल नंबर. और ये कितना होगा? g of fx. What is fx? fx is x square. fx is x square. And what is g? It is under root of x. तो यहाँ पे under root of x square आप लोगे. ध्यान रखना बच्चों, कभी भी अगर तुम्हारे पास under root of x square आ जाए, तो इसको तुम कभी भी x नहीं लिखोगे. This would be wrong. This would be modulus of x. Please take a note of it. कभी भी अगर आपके पास, right? कभी भी अगर आपके पास अंडर रूट ऑफ एक्स स्क्वायर आ गया, ठीक है, आप इसको कभी भी एक्स नहीं लिखोगे, इसको हमेशा क्या लिखोगे? मॉडुलस ऑफ एक्स. तो आपके दिमाग में चल रहा होगा सर ऐसा क्यों? इसलिए बेटा कि कभी भी अगर तुम अंडर रूट के अंदर किसी का भी स्क्वायर करते हो तो बाहर तुम्हारे पास सिर्फ पॉजिटिव वैल्यूज ही आती है. इवन व्हेन यू टेक x इज इक्वल टू माइनस थ्री, टेक इट हियर, या तुमने माइनस थ्री लिया, तो माइनस थ्री का स्क्वायर किया तो क्या बन गया? नाइन बन गया. और नाइन का अंडर रूट लोगे तो क्या आएगा? इट इज नॉट प्लस माइनस थ्री, इट इज ओनली थ्री, ठीक है? ध्यान रखना इस बात को कि अंडर रूट ऑफ एक्स स्क्वायर इज ऑलवेज इक्वल टू मॉडुलस ऑफ एक्स. नाउ द पॉइंट वाज, इज इट इक्वल टू, इज इट एन ऑन टू फंक्शन? डेफिनेटली इट इज एन ऑन टू फंक्शन. व्हाई? बिकॉज़ जब मैं किसी भी नेचुरल नंबर को रखूंगा, आई विल गेट ऑल द पॉसिबल नेचुरल नंबर्स. द रेंज इज इक्वल टू द कोडोमेन, दैट इज व्हाई इट इज एन नेचुरल नंबर, दैट इज व्हाई इट इज एन ऑन टू फंक्शन, ठीक है? सिमिलरली आई विल कम टू क्वेश्चन नंबर 12. इफ इट इज डन तो आई कैन स्किप दिस, क्योंकि आसान है. और अगर तुम लोगों ने कर लिया है, जस्ट शो मी योर हैंड. 12 स्किप कर दूं ना? 12 स्किप कर रहा हूं. इन केस अगर एनी वन ऑफ यू वांट मी टू डिस्कस, यू कैन ड्रॉप अ मैसेज. ठीक है, मैं 12 स्किप कर रहा हूं. इजी, और हमने कल भी डिस्कस किया. सो जस्ट 13 एंड 14, राइट? इनको हमें देखना है कि हमें रिप्रेजेंट कैसे करना है. एफ इज अ फंक्शन फ्रॉम ए टू बी, सच दैट इट इज अ नॉन टू फंक्शन. वी हैव टू शो इट इज एन वन वन फंक्शन. We have to show that GOF is also one more function. ठीक है, देखो बिल्कुल ही स्कूल लेवल क्वेश्चन है और स्कूल एग्जाम में डेफिनेटली आने के चांसेस बनते हैं, राइट? अगर ये क्वेश्चन आपके स्कूल एग्जाम में आता है तो मेरे ख्याल से 4 मार्क्स का तो होना चाहिए. इनफैक्ट ये 14 वाला जो क्वेश्चन है, इसका तो काफ़ी लंबा सोल्यूशन है. आज मैं इसको करने की कोशिश कर रहा था और स्कूल एग्जाम के हिसाब से करने की कोशिश कर रहा था. मैं देख रहा था कि इसको कैसे स्टेप बाई स्टेप करेंगे एज पर CBSE मार्किंग सिस्टम. तो मैंने इसको लिख भी लिया, मैं अभी आपको नेक्स्ट स्लाइड पर दिखाता हूँ किस तरीके से उसको करना है. ठीक है, पहले 13 देख लेते हैं. क्वेश्चन नंबर 13. नाउ जी इज फ्रॉम बी टू सी. तो जब कभी भी मैंने यहाँ पे गॉफ कैलकुलेट करना है तो मुझे मालूम है जो एफ का डोमेन है, एफ का डोमेन क्या है? ए. और जो मेरे पास जी का कोडोमेन है, जी का कोडोमेन है सी. तो गॉफ कहाँ से कहाँ तक होने वाला है? ए टू सी होने वाला है. ये बात तो हमें सबसे पहले समझ में आनी चाहिए. And as per the question, they have already said that it is a one-one function. The one-one function. Okay. So represent kaise karenge? The first thing was to understand that GOF is from A to C. Right? Now, hum one-one kaise prove karte the, beta? We take two values. Right? We take two values in the given domain. Okay? Let's say A and B. Right? We take two values. A and B such that they belong to the domain which is A, so that GOF of A is equal to GOF of B. Correct? One-one function aise prove karte the na? F of A is equal to F of B for two different values in the given domain. Okay? Aur yahan se agar humne ye prove kar diya that A is equal to B, then we'll be proving that yes, it is a one-one function. That is how we used to do it. कोई इमेज होगा, राइट? देयर विल बी सम इमेज, देयर विल बी सम इमेज. Right. Let's say the image of f of a is c,
राइट, इमेज मतलब उसकी वैल्यू, ठीक है, और ये जो एफ ऑफ बी है इसका कोई इमेज है डी, ठीक है, यहाँ फिर से ये बात हमें लिखनी पड़ेगी, राइट, assuming that you need to write all this when you are getting it in your school exam, right? F of A is equal to C, right? Where C belongs to the codomain. And so what is the codomain of F? It is B. So C belongs to B, capital B from set B. Okay. Similarly, F of B is equal to D, where D belongs to B again. Okay. Now G of C is equal to D. ठीक है, G of C is equal to D. तो यहाँ पे ये बात आपको समझ में आनी है कि जो G of C और G of D अगर equal हैं, this is only possible when C is equal to D. ठीक है, why? Because it is a one-one function. क्योंकि one-one function है, तो यहाँ पे कोई भी दो value ऐसी नहीं हो सकती. यहाँ पे हम लिखते हैं, right? Since G is a one-one function, it is an injective function. ठीक है, you'll write this. So that is the only point when C is equal to D. As C is equal to D, right? यहाँ पे आप इसको one कह लो और इसको two कह लो, right? From here we'll say that A is also equal to B. From 1 and 2, ठीक है, इस तरीके से यू हैव प्रूव दैट इट इज अ वन वन फंक्शन. ओके चिल्ड्रन, आई होप इट इज फाइन. कमिंग टू लास्ट क्वेश्चन फॉर टुडेस क्लास, काफी लंबी क्लास हो गई आज, हो ही जा रही है रोज करीब एक सवा घंटे हो रही है. लॉकडाउन को हम लोग सही तरीके से यूज करने की कोशिश कर रहे हैं. लेट्स सी, कमिंग टू द लास्ट क्वेश्चन फॉर टुडे. मैंने इसको ना सॉल्व कर लिया था यहाँ पे, बिकॉज आई डिडंट वांट टू मिस एनी. मैंने कहा भी था कि इसमें कोई स्टेप, मेन द मेन थिंग इज कि स्टेप्स एक बार भी मिस नहीं होने चाहिए. देखो मैं इसको हाइलाइटर से आपको करके बताता हूँ, राइट. ओके, सो एफ इज अ फंक्शन फ्रॉम ए टू बी एंड जी इज अ फंक्शन फ्रॉम बी टू सी. दे आर एन ऑन टू फंक्शंस. ओके, show that gof is an onto function. We need to prove that gof is an onto function. ठीक है, given that कैसे लिखोगे, है ना, step one पहले लिखोगे कि यहाँ पे जो भी given है तुमने लिख लिया कि यहाँ पे it is an onto function. Then gof is equal to, आपने फिर इसमें ये देख लिया कि gof is such that a to c, ये बात भी हमें समझ में आती है कि ये अगर a to b है और ये to c है तो gof कहाँ से कहाँ तक होगा, a to c होगा, that is also okay, right? Let us take an element z in the codomain C. Now these things have to be properly written, right? Let us take an element z in the codomain, right? Agar if you want, I can enlarge it. Main isko thoda zoom kar deta hu so that you can see it properly. I hope the visibility is better now. Okay. So let us take an element z in the codomain C. Now, ठीक है, मैंने जो codomain दे रखा है ना, codomain हमारे पास क्या है, C है, right? यहाँ मैंने कोई value ली z C में. Now z is in C and g is a function from B to C that was given in the question, right? ये onto है, g क्या है हमारा, onto है. There exists some element y in B, ठीक है, कोई ना कोई ऐसा element हमारे पास y होगा B में. For which gy is equal to z? Quite obvious. अगर z हमारे पास कोई image है तो उसका pre-image तो होगा ना. What is y? Y is the pre-image. ठीक है? ये वाली बात हमें समझ में आनी चाहिए. Y is the pre-image. Now y is in the b and f is from a to b and f is also onto. There exists some x again. अगर मेरे पास कोई भी image है तो उसका pre-image होगा ना. तो x किसका pre-image है? X आपका y का pre-image है. और सिमिलरली y किसका प्री इमेज था, z का प्री इमेज था, राइट. तो यहां से हमने कंबाइनिंग फ्रॉम 1 एंड 2, राइट, दोनों इक्वेशन से कंबाइन करके हमने देखा दैट z कैन बी टेकन एज व्हाट, g ऑफ y, z इज व्हाट, g ऑफ y, एंड व्हाट इज दिस, g ऑफ fx, fx की वैल्यू कितनी आई थी हमारे पास, y. तो इस तरीके से दिस इक्वल टू व्हाट, दिस इक्वल टू gof, राइट, gof ऑफ x इज इक्वल टू z. सिमिलरली अगर आप इसमें लास्ट पॉइंट भी देखते हो, z is equal to cos of x, तो यहीं पे सिमिलर जब मैं यहाँ पे y भी लेता हूँ,
ठीक है, g of y is equal to fx where x is in a. तो यहाँ पे ये जो वैल्यू आ रही है किसमें आ रही है आपके पास, गॉफ इज दिस कमिंग आउट टू बी एग्जैक्टली, ये जो वैल्यू है ये सब आपके कोडोमेन का ही पार्ट बन रही है. दैट ओनली शोज कि हमारे पास जितने भी वैल्यूज हैं, बिकॉज हमने जनरल वैल्यूज ली थी x, y एंड z, राइट. इफ इट इज ट्रू हेयर इट विल बी ट्रू एवरीवेयर. ठीक है, तो इफ यू वॉन्ट यू कैन टेक अ स्क्रीन शॉट ऑफ दिस सो दैट यू राइट देम प्रॉपरली, राइट. इन स्कूल एग्जाम्स इट इज मोर अबाउट रिप्रेजेंटिंग इट प्रॉपरली. Okay, children. तो I would suggest कि आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें और इसको लिखने की प्रैक्टिस करना है. इसमें कुछ खास ऐसा है नहीं, मतलब डिस्कस करने को, बट इन केस यू स्टिल नीड टू आस्क समथिंग यू कैन टर्न ऑन योर माइक्स एंड यू कैन आस्क और यू कैन यूज चैट बॉक्स. लेट मी नो पीपल, एनीवन. समृद्धि इज इट ओके बेटा, 14th क्वेश्चन आप लोग कई लोग पूछ रहे थे. यू कैन स्विच ऑन योर माइक. I'll stop the recording. You can switch on your mic. No problem.